हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ऑफिशियल राइडर अक्षय। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इस बोया की इस M1 माइक की, और इस माइक की अनबॉक्सिंग करेंगे हम। इस माइक में हमें क्या क्या फीचर मिलते हैं और इस माइक को मैं क्यों सजेस्ट करता हूँ आपके लिए जो नए नए ब्लॉगिंग स्टार्ट कर रहे हैं। तो जानने के लिए इस वीडियो को आगे देखिए और चलो ये शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। आप देख सकते हैं ये मेरे को 939 रुपये का मिला है जो फ्लिपकार्ट से आया है। चलो अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। वैसे मैंने इसको पहले से खोल रखा है, वैसे इसको मैंने ओपन कर दिया है। इस डब्बे के अंदर साइड करते हैं। ये हमारा बोया का M1 माइक। बाकी इसके स्पेक्स हैं इसके पीछे जो मेंशन किए हैं। इसमें जो हमें इसके जो मेन स्पेक्स हैं, किसी भी जो पीसी कैमरा और फ़ोन वगैरह सब में यूज़ किया जा सकता है इसको इजीली। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, वीडियो क्वालिटी, और इजी है इसको यूज़ करना। बाकी इस बॉक्स के ऊपर में इसको पता नहीं है स्टिकर जैसा लगा है। स्टार्टिंग में इसकी ब्रांडिंग हो रही है, हमारा माइक इस तरह को देखने को मिलेगा। लेफ्ट साइड में भी इसकी ब्रांडिंग है, नीचे की साइड कुछ नहीं है, और बस बैक साइड में ये इसके फीचर हैं। चलो अब इसको ओपन करते हैं। इसकी एंड ये हमारा इसका केस है, और केस के अंदर इसका जो हमारा माइक इसके अंदर ही है। इसके साथ हमें ये बॉक्स में बस ये मिलते हैं। ये इसका ये वारंटी कार्ड वगैरह कुछ ये है जो इंग्लिश और इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा है, और चाइनीज़ लैंग्वेज है, ये पता नहीं कौन सी लैंग्वेज है। इसको साइड में रखते हैं। और ये इसकी है बुक मैनुअल जो इसमें इसके जो फीचर हैं, इसको कैसे यूज़ करना है इसके बारे में बताया गया है। इसको भी साइड में रखते हैं। अब इससे माइक को निकाल दो जो हमारा मेन है इसमें माइक। ये रहा हमारा माइक, देख सकते हैं। इसकी जो वायर है उसकी लेंथ बहुत लंबी लेंथ है। अब देखते हैं बहुत, मतलब कि यूजली आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका जो कैमरा दूर भी है तो इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें हमें हेडफोन जैक मिलता है जिसे हम आसानी से फ़ोन के साथ लगा सकते हैं। और इसके अंदर हमें और क्या मिलता है, इसके अंदर हमें ये मिलता है एक इसका ये इसकी क्लिप है जिसको हम अपने कहीं पे लगा सकते हैं। और इसके साथ और हमें और एक ये पिन है जिसे हम इसके साथ ऐसे लगा के कहीं पे क्या बोलते हैं उस होम थिएटर वगैरह में लगा सकते हैं इससे जोड़कर। और इसमें हमें साथ में हमें इसका ये मिलता है माइक के ऊपर वाला जो नॉइज़ को कम करता है, ये मिलता है इसके साथ में। और भी है इसके अंदर कुछ लग रहा। बाकी ये इसके जो खराब होने से बचाने वाले मटेरियल हैं जो इनको हम साइड में रख सकते हैं। और इसके अंदर एक कागज है, इसमें कुछ इसकी रेटिंग वगैरह इसके बारे में लिखा है। और ये हमारा माइक, और इसके साथ एक ये बोया का एक और कार्ड आया है, सर्टिफिकेट वगैरह कुछ इसको मिल रहा है, उसके रिलेटेड कार्ड है, आप इसको देख सकते हैं। इसको हम साइड में रखते हैं। इसको सभी सामान को हम साइड में रखते हैं। और हम मेन माइक की तरफ आते हैं। इसको हम माइक के ऊपर लगाएंगे जिससे कि जो नॉइज़ से हमारी जो एक्स्ट्रा नॉइज़ आती है उसको ये कंट्रोल करता है, कम करता है, और हमारे जो ऑडियो क्वालिटी है बहुत अच्छी मिलती है। इसको इसके ऊपर ऐसे लगाना है, इससे हम इसको लगा देंगे। और इसके साथ एक सेल भी आता है, इसको खोलते हैं, ये खुल जाता है। इसके अंदर एक सेल डलता है, देखते हैं। इसको बंद कर देते हैं।
जो है इससे आप इसको कहीं पे लगा सकती हो। और यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलता है कैमरा के लिए ऑन ऑफ का, इसी ऐसे ऑफ हो जाता है और ये ऑन हो गया। और इसे हमें जब हमें इसको यूज़ नहीं करना तो हम इसको ऑफ़ कर देंगे, हमें जब यूज़ करना है कैमरे के साथ लगा के ऑन कर देंगे। तो ये इजी है और इसकी जो वॉइस की क्वालिटी है बहुत ज़्यादा अच्छी है। इसकी जो वायर है की लेंथ बहुत ज़्यादा लंबी है, जिससे हम अगर हमारा कैमरा बहुत दूर भी है तो हम इस ईज़िली इसका यूज़ कर सकते हैं इस माइक का। और ये क्लिप है, इसे आप इसके अंदर ऐसे लगा सकते हैं, इसके अंदर ऐसे लगा सकते हैं, कहीं जहाँ आपको लगाना है तो वहाँ पे लगा सकते हैं। बाकी इसको साइड में रखते हैं। और इसकी जो पिन है जो हमें होम थिएटर वगैरह के साथ लगा सकते हैं। और जो इसकी जो क्वालिटी है ना, इसकी क्वालिटी का कोई मैच नहीं है। इसकी जगह एक जेबिल का भी आता है जो सिमिलर प्राइस में आता है, बट उसकी और इसकी क्वालिटी में बहुत फ़र्क है। इसकी क्वालिटी उसकी क्वालिटी से बहुत अच्छी है। और जो मार्केट में हमें 100-150 रुपये के मिलते हैं ऐसे हेडफोन जो देखने में इस तरह के होते हैं, बट उनकी क्वालिटी कुछ नहीं होती है। तो अगर कोई भी अगर इन्वेस्ट करना चाहता है तो मैं उनको सजेस्ट करूँगा कि आप बोया का M1 माइक लें, जो आपको एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है, जिससे आप एक बार लेंगे तो लॉन्ग टाइम तक यूज़ कर आसानी से कर पाएंगे। और इसकी जो क्वालिटी है बहुत ज़्यादा अच्छी है। और मेरे आने वाले ब्लॉग में इसी माइक के यूज़ से बनाऊँगा। और जो नए नए ब्लॉगिंग स्टार्ट करें उनके लिए मैं इसी माइक को सजेस्ट करता हूँ। और आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं अगली वीडियो में।